देखो मैं नहीं संभाल पा रहा हूँ, तुम ही देखो उसको। हाँ ठीक है डॉक्टर साहब, चलिए। चलो रखो तो बताइए। चेक करो। अरे यार पापा बहुत थोड़ी ना देखेगा। अरे यार चेक कर। अरे यार तुम कहाँ उड़ रहे हो यार, इधर उधर, तुम उसको चेक करने को बोला। ये कैसी खासियत, इसी वजह से आप परेशान रहते थे ना, गायब हो गया। तो यार वन हुक तो चेक करेगा। पागल हो गए। अबे पागल हो गए ना, डॉक्टर देखेंगे आपको तो बताएंगे नहीं। डांस कराओ तो अंधा बाबू। अबे हमारे कान के नीचे क्या कर रहा है? क्या कर रहा है यार पापा? तुम इलाज करने आए हो इसके साथ जो है। ये माँ अरे इसको निकाल, बैठ के मैं चेक करूं। क्या कर रहा था ये बता दीजिए। तेरी कर दूं मैं, निकालता हूँ। लेट। अरे यहाँ पे सारे चेक कर रखे डॉक्टर साहब का दे। अरे तुम बाप बेटे परेशान कर दिया उसको मैं चेक करा रहा हूँ। वंदे काहे परेशान करे तू पप्पा? गलती हुई। अरे यार चाचा इलाज करवा लो यार, इलाज करवा लो। चलो चेकअप कराओ, ये कराओ। चलो कहाँ गए पप्पा? पीछे पड़ा है। कहाँ गए पप्पा? कहाँ बाहर से बुला के लाया था भाई। अरे डॉक्टर साहब हम क्या करी हुए अपने खासा तो हम क्या करी। अरे यार पप्पा ये कहाँ पे गया? भाई ये दोनों क्या रचा के आए भाई। भाई हमारा मामला तो फिट हो गया, अब तो का जो करे होकर हमारे बोल रहे जल्दी हम निकली चली। अरे भाई वो लेके गया, लेके गए घरे हम जाई है। अरे परेशान कर दिए दोनों पापा बाप मार जानी है। तेरा बाप मेरे नर्स को लेके भागा, मैं बाहर से बुला के लाया था, तुझे छोड़ूंगा नहीं मैं। अरे डॉक्टर साहब हम क्या करें?